आ गया है धमाका दिवाली स्पेशल। जी हाँ, हम बात करेंगे Redmi Note 8 Pro की, जो हाल ही में लॉन्च हुआ है और पहले ही सेल में मैंने इसे बुक करके मंगवाया है। चलिए इसके बारे में जानेंगे। फ़ोन कैसा है आपके लिए, क्या आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, और ये कैसा दिखता है, इसमें क्या क्या ख़ास बात है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। गाइस, मेरा नाम है शहबाज, आप देख रहे हैं यूनाइटेड 5। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और इसे जानते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो पहले सब्सक्राइब बटन दबा के बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बॉक्सिंग हो गई है और मैं सबसे पहले आपको डिवाइस मैंने साइड में रख दिया। पहले मैं आपको बता देता इसके साथ साथ आपको क्या क्या आएगा। गाइस, सबसे पहला यहाँ पे आपको मिल जाएगा सिम इजेक्टर टूल। उसके बाद आपको जो है एक बैक कवर मिल जाएगा, सॉफ्ट बैक कवर है, आप देख सकते हैं। कवर मिल जाएगा, केस मिल जाएगा, काफ़ी शाइनिंग लुक है। उसके बाद ये जो डॉक्यूमेंटेशंस है ये मिल जाएंगे। हाँ, ये एडेप्टर मिल जाएगा, 18 वोट्स का एडेप्टर है, थोड़ा फास्ट चार्ज है। और इसके साथ में ये जो है आपको टाइप सी केबल मिल जाएगा। चलिए इसे साइड में रखते हैं। अब देखते हैं डिवाइस का फर्स्ट लुक। ओके, कूल, काफ़ी कूल। गाइज, ये है शैडो ब्लैक। देख सकते हैं आप इसका फर्स्ट लुक। चलिए अभी इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। मैं आपको इस फ़ोन की कुछ ख़ास बात बता देता हूँ। ये फ़ोन जो है गाइज़ आपको सबसे पहले 4500 mAh की बैटरी में मिल जाएगा, जो कि Xiaomi ने ज़्यादातर अपने फ़ोन्स में 4000 mAh की बैटरी रखा था। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पे 3 कैमरा देखने को मिल रहा होगा, जैसे कि आप यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड 3 कैमरा यहाँ पे और यहाँ पे 4th कैमरा है। गाइज़, जो कैमरा यहाँ पे आपको 64 मेगापिक्सल की जो लेंस मिल जाएगी, उसके बाद आपको 8 मेगापिक्सल है, फिर 2 मेगापिक्सल है, और यहाँ पे ये भी 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट है। और उसके ऊपर आपको फ्लैश मिल जाएगी। यहाँ पे आपको फिंगर टच सेंसर मिल जाएगा। थोड़ा सा ऑकवर्ड है क्योंकि उसके बिल्कुल ऊपर कैमरा है, अगर आप ऐसा रखोगे तो कैमरे पे भी आपका हाथ जाएगा। गाइज़, ये था इसका कैमरा। फ्रंट में आपको जो है गाइज़ 20 मेगापिक्सल का कैमरा यहाँ मिल जाता है। गाइज़, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फ्रंट में आपको जो है लगभग 20 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिल जाएगा, और वहीं पे आपको एक एलईडी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। साइड में आपको जो है पावर अनलॉक पावर का बटन मिल जाएगा, जिससे आप स्विच ऑफ स्विच ऑन कर सकते हैं, या आप फ़ोन को जो है स्टैंड बाई पे करके पावर ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो है सिम ट्रे टूल मिल जाएगी, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ इसमें सिम ट्रे टूल कैसी है। और ये है 2.1, जहाँ पे एक सिम, एक मेमोरी कार्ड आप डाल सकते हैं, और यहाँ पे आप अपना दूसरा सिम डाल सकते हैं। गाइज़, ये था इसका सिम ट्रे जो मैंने आपको अभी बताया। उसके बाद में आपको जो है पर सेकेंडरी माइक मिल जाएगा, नॉइज़ कैंसिलिंग माइक मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो है IR ब्लास्टर मिल जाता है और सेकेंडरी माइक मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे जो है आपको स्पीकर मिल जाएगा, 3.5 mm का जैक मिल जाएगा, और टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा। ये था ये इसका नीचे इसकी ये जो डिटेलिंग थी। और इसके बाद जो है इसका बैक लुक आप देख सकते हैं। यहाँ पे फिंगर टच मिल जाएगा। अब मैं आपको फिंगर टच सेंसर बताता कितना पावरफुल है। मैंने ये बंद किया, ये टच किया और ये खुल गया। फिंगर टच भी काफ़ी अच्छा है। अब इसके मैं फेस अनलॉकिंग पे जाता हूँ। और एक खास बात इसमें यह है कि आपको एलेक्सा इनबिल्ड मिलेगा, मतलब आप कुछ भी सर्च एलेक्सा थ्रू कर सकते हैं। गाइज़, इसमें आपको जो है लिक्विड कूल्ड प्रोसेसर मिल जाएगा, जो आपके प्रोसेसर को ठंडा रखेगा। एक खास बात इसके अंदर ये है गाइज़ कि आपको जो है मीडियाटेक का G90 प्रोसेसर मिल जाएगा, जो कि स्नैपड्रैगन 710 और 712 से काफ़ी बेहतर है। और एक खास चीज़ मैं आपको इसकी ये भी बताऊंगा कि गाइज़, ये फ़ोन जो है आपको 3 वेरिएंट में आएगा। एक आएगा आपको 664, दूसरा आएगा आपको 6128, एंड तीसरा आएगा आपको 8128 GB में। और चलते हैं अभी इसके कुछ कैमरा के ऊपर। तो ये है इसकी कुछ कैमरा सैम्पल शॉट्स, ये आप देख सकते हैं। ये सेल्फी के शॉट्स है, और ये आप कुछ शॉट्स देख रहे हैं, ये मैंने आपको फ्रंट कैमरे से लिया हुआ है।
और अब चलते हैं इसके बैक कैमरा के ऊपर। तो गाइज़ ये है इसके कुछ बैक कैमरा के शॉट्स, और ये आप देख सकते हैं 64 मेगापिक्सल इसका लुक कैसा है, ये आप देख के आप बता सकते हैं, आप खुद जज कर सकते हैं इसके बैक कैमरा के शॉट्स। सो गाइज़ अब मैं आपको बताऊंगा इसकी वीडियो टेस्टिंग। सो गाइज़ ये जो वीडियो है ये मैंने इसी फ़ोन से शूट किया है, Redmi Note 8 Pro से। ये इसकी आप क्लैरिटी देख सकते हैं। सो ये है इसका कैमरे का रिव्यू, इसके वीडियो का रिव्यू। सो गाइज़ जैसे कि मैंने आपको अभी कैमरा टेस्टिंग और वीडियो टेस्टिंग बता दिया है इसके बारे में। सो गाइज़ अगर आपके मन में कुछ भी ख्याल हो, गाइज़ एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये इसमें जो है आपको फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाती है फ्रंट में। और हाँ, अभी इसका जो बैक कवर है मैं आपको वो भी लगा के बता देता हूँ। तो ये बिल्कुल अच्छा है गाइज़, अगर ये ऐसे गिरता भी है तो ये टूटेगा नहीं डिस्प्ले, आपका टेंशन मत लीजिए, क्योंकि इसको बैक को जो लेयर दिया है, जो फिनिशिंग दिया है, इससे आपका फ़ोन प्रोटेक्ट भी रहेगा, प्लस आपको फ्रंट में जो है गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। गाइस जो डिस्प्ले है, अब बात करते हैं डिस्प्ले की। डिस्प्ले आपको मिलता है 6.53 इंच का फुल HD प्लस डिस्प्ले। ये जो है फुल HD प्लस डिस्प्ले आपको मिल जाएगा। ओवरऑल फ़ोन की बात की जाए तो फ़ोन गेमर्स के लिए तो तूफ़ान है, ज़बरदस्त है। अगर गेमर्स है तो मैं बोलता हूँ फ़ोन ले लीजिए, आप सोचिए मत। और अगर आप उसके अलावा अगर आप कैमरे के शौकीन हैं, अगर आप एक लॉन्ग बैटरी देख रहे हैं, तो गाइज़ ये फ़ोन आपके लिए बना है। सो गाइज़ कमेंट करिएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को शेयर कीजिएगा। और हाँ, प्राइसिंग जो मैं इसकी आपको फाइनली बताना था, तो प्राइसिंग जो है गाइज़ आपको मैं नीचे लिख भी दूंगा और नीचे बता भी दूंगा। प्राइसिंग जो आपको 664 की जो प्राइसिंग होगी लगभग 15,000 की होगी, और जो 6,128 की होगी लगभग 16,000 रुपये की होगी, और 8,128 की जो प्राइसिंग होगी वो लगभग 18,000 रुपये की होगी। सो प्राइसिंग मैं नीचे लिख भी दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और यहाँ पे आपको पता भी चल रहा होगा। सो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि अगर किसी को इस वीडियो से हेल्प हो जाती तो उसे ये फ़ोन खरीदने में आसानी हो जाएगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।